आज 9 तारीख है और लॉकडाउन अभी चल रहा है, 14 तारीख तक चलेगा। और देखिए उस दौरान में क्या क्या हो रहा है। ये अभी गुलगुले बन रहे हैं, मिस्टर गुलगुले। ये मिस मटर, ये रॉ मटेरियल देखिए, डायरेक्ट हाथ से डाला जाएगा। इन्हें बस मिस्टर गुलगुले को बस ऐसे ही लाल होने तक ऐसे वो पलटते रहना है। मिस्टर गुलगुले कई बार बुरा मान जाते, पलटते नहीं जाते। पीछे से कुछ अच्छी अच्छी आवाज आती हुई महिलाओं की। उन्हें सिर्फ खाने से मतलब है, ऑर्डर देने से मतलब। ये बना दो, वो बना दो, ऐसे कर दो, वैसे कर दो। अभी मिस्टर गुलगुले लाल हो रहे हैं। गुस्से जब पूरे लाल हो जाएंगे तब इन्हें निकाला जाएगा। ये देखिए, जैसे ये बीच वाला गुस्से में पूरा लाल है तो इसे अलग से अब निकाल लिया जाएगा। नहीं, साइड से रह गया, अभी नहीं निकालना है। है तो वैसे ये क्वारंटीन टाइम, लेकिन इसको भी हम इंजॉय कर रहे हैं क्योंकि हम लोग पॉजिटिव हैं। देखा मिस्टर गुलगुले कितने लाल हो गए हैं। अभी इसने निकाल लिया जा रहा है क्योंकि ज़्यादा लाल ये अच्छे नहीं होते हैं। अब देखिए रॉ मटेरियल देखिए, डायरेक्ट हाथ से डाला जा रहा है। अभी लाल वाले गुलगुले जो हैं, मिस्टर लाल गुलगुले, इनको साइड में रखा गया ताकि इनमें से एक्स्ट्रा फैट निकल जाए और ये थोड़े गुस्से जो ज़्यादा लाल हुए हैं थोड़े ठंडे हो जाएंगे। ये देखिए एक्स्ट्रा इक्विपमेंट से इन्हें अलग करते हुए। हमारे कुक ज़रा हंस रहे हैं, मुंह के अंदर हंसे हैं, बोला मुंह के बाहर नहीं हंसे, वरना वीडियो में रिकॉर्डिंग हो जाएगी। लेकिन एक यूट्यूबर वही होता है जो बिल्कुल सनकी हो, बिल्कुल पागल हो। और भाई ये कुक क्या जाने। ये देखिए अभी मिस्टर गुलगुले वन साइडेड वाइट हैं और सेकंड साइड से देखिए हल्के हल्के लाल हो लगे। तो इनको पलट देते हैं ताकि दोनों तरफ से ठीक से लाल हो जाए। इनका गुस्सा जायज़ है, इन्हें उबलते हुए तेल में डाल दिया गया है। देखिए फूल गए हैं गुस्से की वजह से। ये कुछ इनके अवशेष मिस्टर लास्ट वाले गुलगुले के, इन्हें साइड में निकालते हुए। आप लोगों से माफ़ी चाहूँगा क्योंकि हमने मिस मटर का आपको नहीं दिखाया, लेकिन मिस्टर गुलगुले कह रहे कि नहीं हमारा तो ज़रूर दिखाना है, तो इसलिए हमने इनका दिखा दिया। क्या करें, रिक्वेस्ट है हर किसी का अलग। ये देखिए धीरे धीरे लाल होते हुए मिस्टर गुलगुले। वो तो अच्छा है कि जो आप वीडियो देख रहे हो ये अभी गैस पे बन रहे हैं, ये अपने चूल्हे पे बनते हुए नहीं देखे मिस्टर गुलगुले को, वरना पता नहीं कैसे कैसे इक्विपमेंट आप वहाँ पे देखते। ये मिस्टर गुलगुले पंचर हो गए हैं, ज़्यादा ही फूल कर फट गए बेचारे, गुस्सा ज़्यादा था। ये देखिए अंदर से कैसे बोल रहे हैं। ये देखिए ये बोल कर बता रहे हैं, बोला मैं फट रहा हूँ। ये फ़नी वीडियो आगे जारी रहेगा, अभी फ़िलहाल आप बने रहिएगा। अब इन सबको बनाने के बाद ही दिखाएंगे हम आपको।